अस्सलाम वालेकुम। तो चौथ फिर मैं हाजिर हूं अपने मिनी ब्लॉग के साथ। ये वो वाइट वाली फीमेल है जिसका ब्लैक वाला मेल था, इतना प्यारा था माशाल्लाह। मैंने 2-3 साल तकरीबन पुराना रखा हुआ था। ये उसका बच्चा है, पता नहीं अब इसे फीडिंग कराएगी ये वाइट वाली फीमेल या नहीं तो हैंड टेम से कर लूँगा। फिर देखते हैं अब इसका क्या होता है। यार उस ब्लैक मेल का मुझे बहुत रोना आ रहा है। अभी मैं आपको लव बर्ड दिखाता हूँ। ये देखे ब्लू वाला लव बर्ड नहा रहा है माशाल्लाह से, और ये तीतर है इसकी फीमेल। हम जल्द लाएंगे, मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। फिलहाल के लिए अल्लाह हाफ़िज़। लाइक सब्सक्राइब